दोस्तों अगर आपके पीछे वाले साकर से आवाज़ आती है इस तरह से, ये देख लीजिए, इस तरह से अगर आपके साकर से भी आवाज़ आती है, मैं चला के दिखा दे रहा हूँ। और ठीक नहीं हो रहा है तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं ये मैं बता रहा हूँ। ये ऑयल वाला साकर नहीं है, यहाँ पे ना तो ऑयल डालना है ना तो ग्रीस लगाना है। इसको कहाँ से सही करेंगे? इसको यहाँ से, दोस्तों यहाँ पे बुश लगा होता है प्लास्टिक का, इसको निकाल के हम इसमें बेरिंग लगाएंगे। बेरिंग लगाने से ना तो हमारा साइकिल का जो डिसबैलेंस है वो बराबर रहेगा और बराबर दबेगा, साकर जो है सस्पेंस बराबर करेगा और आवाज़ एकदम बिल्कुल गायब हो जाएगी। अब कैसे लगाते हैं इसको, आइए देखते हैं वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय प्रकाश गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल विजय टेक आइडियाज़ में। दोस्तों आज की इस वीडियो में लेके आया हूं कि यहाँ पे हम बेरिंग कैसे लगाते हैं और पीछे वाले साकर से जो आवाज़ आती है उसको कैसे रिमूव करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये है मेगा ब्रॉडकास्टिंग यूट्यूब नेटवर्क और आप देख रहे हैं विजय टेक आइडिया चैनल, टोटली लेटेस्ट एंड डिफरेंट वीडियोस। दिस इज मेगा ब्रॉडकास्टिंग यूट्यूब नेटवर्क and you are watching Vijay Tech Idea channel, totally latest and different videos. सबसे पहले हम साकर वाले नट को खोलेंगे, फिर जहाँ पे बेरिंग लगाना है उसको खोलेंगे। तो ये राम खोल लिए पूरा। अब हम 2 पत्ती ले लेंगे इस तरह से और यहाँ पे बिठा देंगे। उसके बाद बेरिंग बैठाएंगे ताकि बेरिंग जो बैठा है वो एकदम टाइट बैठे। ये देख लीजिए, इसको इस तरह से बिठाना है इसमें। दोस्तों इसे लगाने के बाद आप साइकिलिंग में काफ़ी आराम महसूस करेंगे। आपको एक नया अंदाज़ मालूम होगा साइकिल चलाने में, जो 30 से 40 हज़ार की साइकिलों में मिलता है। और ये रहा हमारा बेरिंग जिसका नंबर है 6001। दोस्तों यहाँ पे हम पुरानी ही बेरिंग डालेंगे, नई बेरिंग लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये बेरिंग पूरी घूमने वाली नहीं है, आधी ही घूमती है। इसलिए हम पुरानी ही बेरिंग डालेंगे और हमें किसी भी मोटरसाइकिल रिपेयरिंग की दुकान पे बड़ी आसानी से मिल जाएगा। और हम इसको इस तरह से बिठा देंगे। ये देख लीजिए आप, हथौड़ी की मदद से हम इसको धीरे धीरे ठोकेंगे और ये बैठ गया पूरा। अब हम इस नट को और इस जल पिन को इसमें लगाएंगे। उसके बाद दूसरी बेरिंग लगाएंगे। ये देख लीजिए, हमको इस तरह से लगाना है। एक जल पिन इस नट के ऊपर ऐसे रहेगा। ये देख लीजिए। चलिए हम कैमरे को उस तरफ ले चलते हैं और आपको दिखा देते हैं कैसे लगाना है। ये देख लीजिए, हम इस तरह से नट को डालेंगे, उसके बाद उसके ऊपर गजल को लगाएंगे, फिर बेरिंग को लगाएंगे। दोस्तों यहाँ पे एक बात मैं क्लियर कर दे रहा हूँ, यहाँ पे जो बुश लगा होता है वो हर साइकिल में अलग अलग साइज़ का लगा होता है। इसलिए आप बुश को निकाल लीजिए और सीधे मोटरसाइकिल रिपेयरिंग की दुकान पे जाइए, वहाँ पे उस साइज़ का बेरिंग आप ले लीजिए। बुश निकालने के लिए आपको हथौड़े का इस्तेमाल नहीं करना है, इस पर खौला के पानी डाल दीजिए, वो आराम से निकल जाएगा ढीला होके। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए और लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि इस तरह की वीडियो ना तो कोई साइकिल बनाने वाला बताएगा आपको, ना ही साइकिल बेचने वाला आपको बताएगा। ये हो गया हमारा, दोनों तरफ बेरिंग बैठा लिए हम। आप देख लीजिए, देख लीजिए इस तरफ से दोनों तरफ हम बिठा लिए बेरिंग। अब इसको हम सेट कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे बेरिंग लगाने के बाद हमारी जो आवाज़ आती है और डिसबैलेंस रहता है साइकिल, सारी समस्याओं का समाधान एक ही है और वो हमेशा के लिए हो जाएगा और साइकिलिंग करने में काफ़ी मज़ा आएगा। दोस्तों इसके पहले वाली वीडियो में हमने बताया था कि हब में बेरिंग कैसे लगाया जाता है, तो मैं चाहूँगा उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखें, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। दोस्तों यहाँ पर बेरिंग लगाकर हम पूरे 2 साल से लाभ उठा रहे हैं और साइकिलिंग करने में काफ़ी मज़ा आ रहा है, इसलिए ये अनुभव मैं आपको बता रहा हूँ। और इस चैनल में आपको जो भी आइडिया दिया जाएगा वो पूरी तरह से अनुभव किया हुआ होगा, ताकि आपको एक नई सीख मिल सके और आप उसका लाभ उठा सकें। ये हो गया हमारा कंप्लीट, इस तरफ से देख लीजिए। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो और बहुत ही जल्द हम मिलने वाले हैं एक नए टेक्निकल वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।